एवरीवन, तो आज मैं जो एक पार्सल लेके आई हूँ वो भी फिरजा की तरफ से मुझे रिसीव हुआ है। फिरजा की तरफ से रिसीव हुआ है। तो ये है नेचुरल, प्योर नेचुरल है, ठीक है। और ये है एक ऑयल, मतलब कि फेस ऑयल है। तो मैं इसे ओपन करके दिखा देती हूँ आपको। इसमें छोटी सी, मुझे छोटू सी ये बॉटल रिसीव हुई है।